हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कफ यानी कि खांसी के बारे में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल का आइकन होगा उसे भी दबा लीजिएगा ताकि हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो देखिए, कफ क्या होता है। कफ जो है गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होता है। ये अपने आप में डिजीज न होकर दूसरी डिजीज़ के लिए ये बहुत ही बड़ा कारण होता है। आइए हम लोग आगे इसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे मैंने एक छोटा सा डायग्राम दिया है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो कफ के कॉजेज़ क्या क्या हो सकते हैं। तो देखिए, कफ के क्या क्या कॉजेज़ हो सकते हैं। तो सबसे पहला कॉजेज़ है टॉन्सिलाइटिस, यानी कि जो गिल्टियाँ होती हैं, टॉन्सिल्स होते हैं जो गले में, उनमें सूजन आ जाती है। स्ट्रेप थ्रोट, यानी कि आपका जो गला है वो ख़राब हो जाएगा। कॉमन कोल्ड, सर्दी जुकाम इसके कारण है। लैरिंजाइटिस, जो आपका गला होता है बैठ जाता है जिसकी वजह से आवाज़ जो है आपकी आवाज़ बदली बदली सी लगती है। वायरल इन्फेक्शन जैसे चिकन पॉक्स हो सकता है, मीजल्स हो सकता है, मोनोन्यूक्लियोसिस हो सकता है। इसके अन्य जैसे कॉजेज़ हैं वूपिंग कफ, यानी कि काली खांसी, जो कुकुर की तरह आप खांसते हैं, है ना, जैसे डॉग्स बार्किंग करते हैं बहुत ही ज़्यादा रफली, वैसी जो है कफ आपको वूपिंग कफ के नाम से जानते हैं। एलर्जी हो सकती है। अस्थमेटिक हो सकता है, अस्थमा। क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है, जो आपके ब्रोंक्यूल्स होते हैं उसमें सूजन आ जाती है तो उसको क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है, यानी कि क्षय रोग, जिसको टीबी के नाम से जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। देखिए, यहाँ पे आपको मैंने दिखा देता हूँ इस डायग्राम में। ये आपका जो है नॉर्मल एयरवेज पास है ये लंग्स का, जबकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अस्थमा वाले पेशेंट पे यहाँ पे जो है आपका अस्थमा का जो इन्फेक्शन हो चुका है वो फैल चुका है इस ब्रोंकाइटिस में, ब्रोंक्यूल्स में। तो इस तरह का कंडीशन हो जाता है, अस्थमा के अंदर देखने को मिलता है। आइए आगे हम लोग बात करेंगे टाइप्स, कौन कौन सी टाइप्स हो सकती हैं इसकी। तो देखिए, सबसे पहले खांसी जो होती है आपकी 3 टाइप्स की होती है खांसी। नंबर 1 खांसी है ड्राई कफ, जिसको सूखी खांसी के नाम से जानते हैं। नंबर 2 बलगम वाली खांसी, यानी कि मॉइस्ट खस। और नंबर 3 है वूपिंग कफ, काली खांसी, जो दौरों के रूप में आने वाली खांसी के नाम से जाना जाता है। अब आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे सबसे नंबर 1 जो कफ है वो है ड्राई कफ, यानी कि सूखी खांसी के बारे में। तो सूखी खांसी क्या होता है कि जो गर्म वस्तुएं होती हैं तथा काफ़ी अधिक यूज करना, असावधानी के कारण लंग्स में कफ जो है उत्पन्न होकर सूख जाती है। इस प्रकार की खांसी में स्पूटम, यानी कि जो बलगम होता है वो नहीं आता है। बहुत ही खांसने पर थोड़ा बहुत सा निकलता है, यानी कि आपकी जो बलगम है वो पूरी तरह से सूख जाता है इस कंडीशन में। देखिए, आगे हम लोग बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में। तो ड्राई कफ क्या हो सकता है, इसमें क्या क्या होता है। इसमें जो है पेशेंट की चेस्ट में कंजेशन हो जाता है और इसमें जो लंग्स के दोनों अस्तर होते हैं वो कहीं ना कहीं जो लंग्स के लेयर होती हैं वो आपस में चिपक जाती हैं तथा इसी चिपकने की वजह से हेडेक रहता है उस व्यक्ति को। इसके साथ जो है कफ में जो है आपको आवाज़ सुनाई देती है, सायम सायम की आवाज़ सुनाई देती है। यहाँ पे टाइपिंग में मिस्टेक हो गया है, तो सायम सायम की आवाज़ सुनाई देती है। इसमें खांसी जो है बार बार आती है। खांसते वक्त काफ़ी ज़्यादा पेन का सामना करना पड़ता है उस व्यक्ति को। अब आगे हम लोग बात करेंगे मोइस्ट खांसी के बारे में। तो देखिए, मोइस्ट खांसी क्या होता है। मोइस्ट खांसी में स्प्यूटम आराम से और अधिक मात्रा में बाहर निकलता है। आमतौर पर 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद रेस्पिरेटरी सिस्टम की म्यूकस मेम्ब्रेन में सेंसिटिविटी हो जाती है, जिससे म्यूकस यानी कि बलगम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में निकलता है, तो उसको मोइस्ट कफ कहते हैं। मोइस्ट कफ जो है मतलब उसमें बहुत ज़्यादा बलगम देखने को मिलता है। अब हम लोग तीसरे नंबर की बात करते हैं तो वूपिंग कफ के बारे में। वूपिंग कफ क्या होता है। वूपिंग कफ जो है एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है। यह कम्युनिकेबल भी है। कम्युनिकेबल का मतलब होता है कि एक आदमी से दूसरे आदमी में आसानी से फैलती है, जिसमें खांसते वक्त बहुत ही कफ आता है तथा सांस लेने में वूप की आवाज़ सुनाई देती है। वूप की आवाज़ सुनाई देती हो तो ऐसी खांसी वूपिंग कफ के नाम से जानी जाती है। बात करेंगे इंस्ट्रक्शन के बारे में। तो देखिए, इंस्ट्रक्शन क्या क्या हो सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहला इंस्ट्रक्शन है कि जो कफ के वास्तविक कारणों का पता लगाकर ही हमें ट्रीटमेंट करना चाहिए। अगला कारण है कि हमें हल्का गर्म पानी पीना चाहिए।
इसके बाद जो है पेशेंट को बेड रेस्ट करना चाहिए और पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहलिज्म नहीं करना चाहिए। पेशेंट को स्पाइसी तथा फ्राइड फूड नहीं खाना चाहिए। पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए। अब हम लोग ट्रीटमेंट की बात करते हैं। तो ट्रीटमेंट की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। सो इस वीडियो को देखकर आप कॉपी ना करें और हमेशा डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे ही दवा का इस्तेमाल करें। सबसे पहला ट्रीटमेंट है कि अगर ड्राई कफ हो तो ऐसे में पेशेंट को जो है आप सिरप एस्कोरेल डी दे सकते हैं, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथामोर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड, फेनिलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामिन मैलेट मिला होता है, जिसको आप जो है अगर बच्चे हैं तो उसको जो है 5 ml दे सकते हैं। 10 साल से मतलब कि 5 साल से ऊपर के बच्चों को जो है 10 साल तक के बच्चों को 5 ml दे सकते हैं सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम। जबकि अगर बड़े लोग हैं यानी कि 10 साल से ऊपर के बच्चों को तो 10 ml सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम दे सकते हैं ऐसे पेशेंट को। चलिए देखिए, ये है एस्कोरेल डी सिरप, आपके सामने डायग्राम दिख रहा होगा इसका, जो है इसको देख सकते हैं और बाज़ार से ख़रीद भी सकते हैं। आगे देखिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे। इसके अलावा अगर आप ऑप्शनल है, यहाँ पे मैंने दिया है ग्लिंटस सिरप, जिसमें ग्वेनफेंसिन, डेक्स्ट्रोमेथामोर्फन, हाइड्रोब्रोमाइड और अमोनियम क्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामिन मिला होता है। इसको भी आप उसी सीक्वेंस में यानी कि 10 से ऊपर हैं तो 10 ml और 5 से 10 साल के हैं तो उसको जो है आप 5 ml 3 टाइम्स कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ग्लिंटस का डायग्राम है, ये ग्लिंटस सिरप है, बाज़ार में आप देखकर इसको पहचान के खरीद सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक और ऑप्शनल मैंने दिया है यहाँ पे सिरप ग्लिंटस एल, जिसमें लिवोक्लोप्रेस्टिन, फेंडिजोएट मिला होता है। इसको भी आप उसी क्रम में मिला के पिला सकते हैं। देखिए अब अगर मोइस्ट कफ की बात करें तो मोइस्ट कफ है तो ऐसे में क्या करना चाहिए। देखिए मोइस्ट कफ होने पर ग्लिंटस बीएम दे सकते हैं, जिसमें टबुटालीन सल्फेट होता है और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड मिला होता है। आपको मैंने बताया था कि मोइस्ट कफ में क्या होता है, मोइस्ट कफ में बहुत ही ज़्यादा बलगम आता है, तो ये जो ग्लिंटस बीएम है ये एक तरीके से बहुत ज़्यादा बलगम को आने से रोकता है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है इसका, इस मेडिसिन इस सिरप का। देखिए आगे हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पे टैबलेट्स के बारे में मैंने दिया हुआ है कि अब इसके अलावा मतलब कि अब ग्लिंटस बीएम का ही टैबलेट भी आता है, तो इसको भी आप 1 गोली सुबह दोपहर शाम 1-1 गोली तीनों टाइम ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने दिया है सिरप चेस्टान प्लस का भी ऑप्शन में दे रखा है मैंने कि अगर ग्लिंटस नहीं मिलता है तो आप चेस्टान प्लस ले सकते हैं। ग्वेनफेंसिन मोइस्ट कफ में इस्तेमाल होगा। एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और टबुटालिन मिला होता है। चेस्टोन प्लस काफ़ी अच्छा और पेटेंट है ये, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है। देखिए अगर वूपिंग कफ की बात करें तो यहाँ पे वूपिंग कफ के लिए भी मैंने दिया है कि सिरप ग्लिंटस सीडी, जिसमें कोडीन मिला होता है, फॉस्फेट एंड क्लोरफेनिरामिन मैलेट मिला होता है। इसके साथ एंटीबायोटिक के रूप में आप जो है कैप्सूल नोवामाक्स 500 mg में दे सकते हैं, जिसमें एमॉक्सिसिलिन ट्राईहाइड्रेट कैप्सूल होता है ये 500 mg में। सो इसको आप 5 दिन तक लगातार दीजिए सुबह शाम, और इसको जो है आप 10 ml मतलब जैसे एज के अनुसार दीजिए, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे इसको दे सकते हैं। अब आगे हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे देखिए यहाँ पे मैंने दिया है, इसके अलावा नोवामाक्स नहीं मिलता है तो आप एल्टोसिन 500 दे सकते हैं, जिसमें एरिथ्रोमाइसिन एस्टोलेट मिला होता है। इसको भी आप सुबह शाम 5 दिन तक दे सकते हैं। या फिर इसके अलावा लिवोफ्लॉक्स 500, जिसमें लिवोफ्लॉक्सासिन मिला होता है 500 mg, तो इसको जो है 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक दे सकते हैं। या फिर आप टैबलेट ओडिरोक्स 300 mg, जिसमें रॉक्सीथ्रोमाइसिन मिला होता है, जिसको रोजाना 1 गोली आप 5 दिन तक दे सकते हैं डॉक्टर की प्रेस्क्रिप्शन पर। देखिए अगर सर्दी कोल्ड सर्दी या बॉडिक है या फिर बुखार रह रहा हो बॉडी में, तो ऐसे में आप टैबलेट जो है सॉल्विन कोल्ड आता है, जिसमें पैरासीटामॉल 500 mg मिला होता है, फेनिरामिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामिन मिला होता है, जो 1 गोली आप सुबह शाम दोनों टाइम आप इसको प्रेस्क्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे सॉल्विन कोल्ड का डायग्राम दिया हुआ है आपके सामने। ठीक है। और भी चीज़ें हैं यहाँ पे। अगर देखिए बात करें हम लोग कि अगर कफ ज़्यादा सीवियर हो, कंट्रोल नहीं हो रहा हो, तो ऐसे में आप जो है मोनोसिफ इंजेक्शन 1 ग्राम में, जिसमें सेफ्रिक्सोन मिला होता है,
इसको IV यानी कि इंट्रावेंट्रिकुलर सिरा मार्ग से सुबह शाम धीरे धीरे स्लो मोशन में आपको लगाना चाहिए, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली लगाते हैं तो इससे क्या होगा कि वॉमिटिंग हो सकती है, पेशेंट को उल्टी हो सकती है। सो इसलिए आप इसको सिरा मार्ग में बहुत ही स्लो करके लगाएं। सुबह शाम लगा सकते हैं मोनोसेफ इंजेक्शन। देखिए नोट, अगर हम लोग मतलब कि इतना सब करने के बाद भी अगर आराम नहीं मिल रहा है तो ऐसे में आप जो है इसका स्प्यूटम करवा AFB और कल्चर करवा सकते हैं। साथ ही ब्लड शुगर की उसकी जांच करवाइए, HIV टेस्ट करवाइए, एक्सरे करवाइए, हीमोग्लोबिन का टेस्ट, WBC और ESR करवाने के बाद ही जो है उसका पूरा मतलब कि आप एक तरीके से बायोडेटा ले लीजिए इसके बाद जो है आप इलाज करिए, ठीक है, या फिर डॉक्टर को जो है दिखाइए, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही आप दवा का इस्तेमाल करें। तो गाइज़, अगर ये वीडियो आपको जो है अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जो है आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, कमेंट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो हम लोग मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। गुड बाय, हैव अ नाइस डे।